क्या आप जानते हैं कोयल कभी जमीन पे नहीं उतरती? जी हाँ, आपने कोयल को हमेशा पेड़ पर ही बैठे हुए देखा होगा, क्योंकि कोयल ज्यादातर अपने पूरे जीवन पेड़ पर ही बिताती है। ना तो वो घोंसला बनाती है और ना ही जमीन पर चलती है। और हैरान की बात ये है कि कोयल अपने अंडे भी दूसरे के घोंसले पे ही देती है। क्या गजब है भाई, ज्यादातर कौवे के घोंसले में। इसलिए अगली बार जब आप कोयल की मीठी आवाज सुने तो याद रखें, ये शानदार सी आवाज एक बहुत ही चालाक पंछी की है, जो जमीन पर छूना भी नहीं पसंद करती है। और हम लोग जमीन पे